नमस्कार। पिछले कई दिनों से भारत के उत्तरी राज्यों राजस्थान, मध्य प्रदेश में बारिश के साथ ओले गिरे हैं, जिससे किसानों की फसलों को काफी ज्यादा नुकसान हुआ है। वहीं अगले सप्ताह में भारत के दक्षिणी राज्यों के साथ साथ उत्तर भारत के कई हिस्सों में बारिश की संभावना जताई गई है। भारतीय मौसम विभाग (IMD) के मुताबिक अगले 24 घंटों के दौरान पूरी भारत में गरज और चमक के साथ भारी बारिश की संभावना जताई जा रही है। इसी बीच 14 मार्च तक पश्चिमी हिमालय क्षेत्र में भी बारिश और बादलों की गरज के साथ बारिश की संभावना जताई गई है। भारत के दक्षिणी हिस्सों में 15 से 17 मार्च तक बारिश होने की उम्मीद बनी हुई है। पश्चिमी हवाओं में ट्रफ अब मध्य क्षोभ मंडल स्तरों में उत्तर बिहार से छत्तीसगढ़, विदर्भ, तेलंगाना और उत्तर आंतरिक कर्नाटक में दक्षिण आंतरिक कर्नाटक तक चलेगी और पश्चिम बंगाल, सिक्किम और झारखंड में गरज, बिजली और 30 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तेज हवाओं के साथ छिटपुट हल्की बारिश हो सकती है। पश्चिम असम, उड़ीसा और बिहार में भी इसी तरह का मौसम बना रहेगा। मौसम प्रणाली के प्रभाव में 15 मार्च तक पश्चिमी हिमालयी क्षेत्र में और 13 और 14 मार्च को राजस्थान में गरज के साथ छिटपुट बारिश की संभावना बनी हुई है। वहीं 13 और 14 मार्च को उत्तराखंड और राजस्थान में बिजली गिरने के साथ ही ओलावृष्टि और कई इलाकों में बारिश होने की संभावना बनी हुई है और 12 और 13 मार्च को जम्मू कश्मीर, लद्दाख, गिलगित बाल्टिस्तान और मुजफ्फराबाद में बिजली गिरने की चेतावनी जारी की गई है। इसके साथ ही 13 से 18 मार्च के बीच मध्य, पूर्वी और दक्षिणी हिस्सों में मौसम बिगड़ेगा और उत्तर भारत के मैदानी इलाकों में भी पारा गिर सकता है। इसके अलावा राजधानी दिल्ली की बात करें तो वहां अगले सप्ताह बारिश होने की प्रबल संभावना बनी हुई है। अगले सप्ताह पश्चिमी हिमालय क्षेत्र को प्रभावित करने वाला एक ताजा पश्चिमी विक्षोभ दिल्ली में भी बारिश ला सकता है। IMD के पूर्वानुमान में 14 से 16 मार्च तक बारिश की संभावना बनी हुई है। अगले सप्ताह में आसमान में बादल लगातार छाए रहेंगे। तो ये था मौसम विभाग द्वारा जारी किया गया आज का मौसम और मौसम पूर्वानुमान। इसी तरह लगातार मौसम की ताजा जानकारी पाने के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।